35 साल के बूढ़े का ऐसा राज जिसे सुनकर आप हैरान रह जाओगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बचपन में जब एक गोली उसके सीने में जाकर फंस गई थी तो डॉक्टरों ने कहा कि वो दिल और फेफड़ों के बहुत करीब है, इसलिए उसे निकालना बहुत खतरनाक होगा। चूंकि जिंदगी का खतरा था, उन्होंने गोली को वहीं छोड़ दिया। वक्त बीता गया, वो बड़ा हुआ, शादी की, एक परिवार बसाया और वो गोली सालों तक उसके सीने में बिना किसी दर्द के रही। लेकिन 35 साल की उम्र में जब वो एक कार एक्सीडेंट के बाद ठीक हो रहा था, तभी अचानक उसने जोर से खांसा और वो गोली बाहर निकल आई।